दोस्तों, हमने इसको ट्रेस आउट तो कर लिया। तो हमारा काम अभी भी चल रहा है। तो हमने ये वाली लाइन सभी की सभी चेक कर ली थी। चेक करने के बाद हमने उसके बाद ये वाले चार पीस निकाले थे। चार पीसों में से जो फर्स्ट वाला इसका मॉसफेट शॉर्ट था, तो हमारे ये वाले तीन मॉसफेट ओके हैं। और वो लास्ट वाला जो पहले था वो शॉर्ट है, आपको वो अभी भी चेक कर कर दिखाएंगे। तो हम आपको चेक कर कर दिखाते हैं हमारा मॉसफेट।